औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है कि भाई सब खैर खैरियत होंगे। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब को ऐसी खैर खैरियत से रखे, हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करें, आसानियाँ बढ़ने की तौफीक अता फरमाए। तो आज भाइयों मेरे पास लैंड क्रूज़र V8 है, GXR 2011 मॉडल। इसमें यह प्रॉब्लम है कि गाड़ी इग्निशन तो ऑन करती है, देखें गाड़ी इग्निशन ऑन करती है लेकिन क्रैंक नहीं करती। यहाँ से ब्रेक पैडल प्रेस किया कि ये ब्रेक पैडल मैंने प्रेस किया, यहाँ ग्रीन हुआ, लेकिन यहाँ गाड़ी को सेल्फ क्रैंक करना चाहिए। गाड़ी क्रैंक नहीं कर रही, कोई रिस्पांस नहीं है। देख रहे हैं ये ब्रेक पैडल पुश किया, यहाँ गाड़ी को क्रैंक करना चाहिए, मगर हमारी गाड़ी क्रैंक नहीं कर रही। और दूसरी बात, हमारा ये स्टीयरिंग भी लो है, देख सकते हैं। तो एक दफ़ा मैं स्कैनर लगाता हूँ, स्कैनर लगा के इसे डायग्नोस करते हैं, देखते हैं किस चीज़ का कोड है। स्कैनर तो मैंने पहले से लगाया हुआ है। स्कैनिंग डाटा प्लीज़ वेट। एक दफ़ा मैं वीडियो को रोक लेता हूँ, एक दफ़ा मैं स्कैन करता हूँ, फिर मैं आपसे शेयर करता हूँ। तो मैंने सिस्टम स्कैन किया, तो बॉडी कंट्रोल में दे रहा है स्टेयरिंग लॉक अनलॉक वेटिंग टाइम ओवर B20 to 88। इंट्रीज एंड स्मार्ट की में दे रहा है जी नो रिस्पॉन्स फ्रॉम स्टेयरिंग लॉक ECU B2786। ये जो कोड है ये हमारे इस ताले का, मैं एक दफ़ा आपको नीचे की तरफ मोबाइल करता हूँ। ये जो कोड है ये इस ताले का दे रहा है लॉक का। तो एक दफ़ा सबसे पहले हम इसमें करंटें चेक करते हैं, करंटें वगैरह चेक करके फिर देख रहे हैं हमारे वायरिंग में प्रॉब्लम है या हमारे इस लॉक में प्रॉब्लम है। एक दफ़ा मैं वायरिंग चेक करता हूँ, मैं आपसे शेयर करता हूँ कि इसमें किस वायर में क्या आएगा। तो ये इसका स्टीयरिंग लॉक का फिश ग्रिप है, इसे फिश भी बोलते हैं, ग्रिप भी। ये आप ग्रिप देख सकते हैं, ये रेड वायर में हमें डायरेक्ट 12 वोल्ट मिलेंगे। तो जो इसके साथ है इसमें इग्निशन ऑन होगा तो 12 वोल्ट आएंगे। और ये जो वाइट है, वाइट में ब्लैक, ये नेगेटिव है, इसमें डायरेक्ट अर्थ मिलेगा आपको। तो एक दफ़ा मैं मीटर पे भी आपको चेक करवा देता हूँ। तो इसकी ये रेड वायर है, ये मीटर की तरफ करो, ये इसमें डायरेक्ट 12 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। ये उतारा, ये डायरेक्ट 12 वोल्ट। इग्निशन स्विच बंद है, या मीटर की तरफ करो, मीटर की तरफ करो पहले। अगर करो, इग्निशन स्विच ऑन किया, ये साथ वाली वायर में, ब्लैक वायर में, नीचे करो मीटर की तरफ, इसमें भी हमारा इग्निशन का करंट आ गया। देख सकते मैं एक दफ़ा इग्निशन स्विच ऑफ करता हूँ, इग्निशन स्विच बंद करो 1 मिनट। ये हमारे 0 इग्निशन स्विच ऑन करो, ये अब चाबी स्विच आ गया। इसमें 2 करंटें हैं और एक ये जो वायर है ये इसमें आएगा डायरेक्ट अर्थ। इसे मैं पॉजिटिव पे लगाता हूँ, तो ये प्रोग मैंने पॉजिटिव पे लगा दिया। ये वाइट में ब्लैक है, इसमें लगाया, नीचे करो, और इसमें भी हमारा डायरेक्ट अर्थ आ गया, ठीक है। 2 करंटें आएंगी इसमें और एक डायरेक्ट अर्थ आएगा। तो ये इसका लॉक मैंने मंगवाया है, मुस्तहदम नहीं है लेकिन यूज़ में 0 मीटर नहीं है। तो एक दफ़ा इसे लगा के चेक करते हैं। एक दफ़ा मैं फ़िक्स करता हूँ, तो बाहर इसे फ़िक्स कर लिया, उसे वो जो अपना जेन्युइन था वो गाड़ी में फ़िक्स ही है, लेकिन मैंने ये बाहर लगा लिया गाड़ी को ट्राई करने के लिए। इग्निशन स्विच ऑन हुआ, ब्रेक पैडल प्रेस किया, ये ग्रीन होगी। तो ये देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी यहाँ स्टार्ट है। गाड़ी को बंद करते हैं, इग्निशन को ऑन किया, ब्रेक पैडल प्रेस किया और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी यहाँ स्टार्ट है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर किया करें।
और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें। ओके, अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।